दोस्तों, छींक आना स्वस्थ जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है। दरअसल जब कोई बाहरी तत्व हमारे शरीर में प्रवेश कर रहा होता है तो हमें छींक आती है। लेकिन क्या होगा अगर हम इसी छींक को रोक दें, तो चलिए जानते हैं। दरअसल दोस्तों, छींक को रोकना काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि छींक की रफ्तार लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। और अगर आप इतने रफ्तार से आती छींक को रोक देते हैं तो आपको काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। जैसे आपके कान के पर्दे फट सकते हैं, आपकी आंखों से खून आ सकता है, आपके दिमाग की नसें भी फट सकती है और आपके गले में भी छेद हो सकता है। तो कृपया ऐसा करने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें।